हेलो दोस्तों, मेरा नाम है लक्ष्य। आप लोग दिख रहे हैं टाइज ही बता। फ्रेंड्स, आज मैं लेके आ गया पबजी के टॉयज। हाँ फ्रेंड्स, ये है पबजी के टॉयज। आप देख सकते हो काफी ज्यादा शानदार दिख रहा है ये जो पबजी के टॉयज है वो। और फ्रेंड्स, मेरे भाई को पबजी के टॉयज खेलने में काफी मजा आता है, तो मैंने मंगवा लिया पबजी का पूरा सेट। उसको एक ही गन चाहिए थी, मैंने पूरा सेट ही ले लिया है, खरीद लिया है पूरा। मैंने उसको अभी तक बताया नहीं है, तो इसके अंदर मैं उसके लिए एक पबजी का सेट लेके आ गया हूँ। फ्रेंड्स, मेरे भाई को बुला लेता हूँ, इसके लिए सरप्राइज है, इसलिए मैं इसको नीचे रख देता हूँ साइड में। बाय किरण भाई, आजा। क्या कर रहा था? क्या क्या बार गुस्से तुझे, अरे जा थोड़ा अंदर जा। तो तुझे कौन सी गेम फेवरेट है तेरी? गन की? मैं आज तेरे लिए लेके आया हूँ क्या क्या पबजी के टॉयज। दुकान तो फ्रेंड्स, मैं लेके आ गया हूँ मेरे भाई के लिए पबजी के टॉयज। देख देखो तुझे मेरे भाई का रिएक्शन कैसा लगा? कितना अच्छा, कितना बहुत पर। तो फ्रेंड्स, घर पे इसके मक्खी कहाँ हो गया? ये रहा हमारा पत्र, मेरे भाई ने नहीं लिया। अच्छा तो चलो इसको काटते हैं। मैं क्या करूं? निकाला नहीं, काफी मजबूत है इसका। अरे रुक जा भाई, तेरी बुलेट भाई, सारी बुलेट ले ले ले, पकड़, देखना गिर मत जाए। और ये भी ले ले, और ये भी ले ले तू। ये तुमका अच्छी है। देख ओ भाई, चल जा फटाफट, ग्लास लगा फटाफट फटाफट। चल बस फटाफट कलेक्ट कर ले सारी बुलेट। ये हमने कलेक्ट कर लिया सारी बुलेट। और भाई इसको कैसे, अरे आगे फटाफट ले ले। देखना फ्रेंड्स, और सब देखना, ये भी बुलेट बाहर आएगी। रुक जा ये ले मेरी पिस्तौल। अरे यार ये कैसे ब्रेक होगा? अरे ब्रेक देगा। भाई मैं ना इसको रख दूंगा। तो ये क्या टूट गया है? तो ये यार ये क्या है? फ्रेंड्स, मुझे ही कुछ गिरा है। ओह फ्रेंड्स, ये ऐसा है। फ्रेंड्स, ये कहाँ लगता है?
कोई नहीं, इसको लास्ट में लेते हैं। हाँ फ्रेंड्स, ये भी है छोटी वाली बुलेट। ये है भाई, ये ले। वाह, इसके बाद बहुत बड़ी मुझे डर नहीं लगता है। रख देना। अरे फ्रेंड्स, ये देखो हमारी कार 98 गन। अरे कार नहीं है, पर इसका नाम है। देखना फ्रेंड, देख। रुक जो भाई, अभी एक लास्ट वाला बताए थोड़ा सा ही, फिर हम लोग खेलने जाएंगे बाहर। रुक जा भाई। अरे ये प्लास्टिक का चाकू है। ले भाई, फटाफट ले लेना। ले ले फटाफट चले कर ले। गोल्डन की बुलेट है। बुलेट ये तो पता ही नहीं था। बहुत स्ट्रॉन्ग। फ्रेंड्स, मैंने सारी गन को और बुलेट को बाहर निकल दिया। इसको भी हम लग सकते हैं साइड में, और लेने दो हमारी गन। नहीं है लंबा कर दो। तो यहाँ पर क्यों लड़ाई कर रहे हैं यार? टेरेस पर जाना। लेट्स गो फ्रेंड्स, चलते हैं टेरेस पर। लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना भूलना मत, और सबसे बेल आइकन पे क्लिक करना भूलना मत। टाटा बाय बाय, सी यू और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।